खांसी का संक्रमण है और बिल्कुल ठीक नहीं हो रही है तो सर्दी के मौसम में आप इस उपाय को कर सकते हैं। आपको थोड़ा सा देसी गुड़ लेना है और उसे अच्छे से चबा चबा कर खाना है और उसी के साथ में आपको थोड़ा सा गुनगुना पानी पी लेना है। इस उपाय को करने पर गले में खराश आ रही है, खांसी बहुत ज्यादा चल रही है, सूखी खांसी है या खांसी में बलगम गिर रहा है, इस सब पर अच्छे से काम करता है। इसीलिए गुड़ के साथ गर्म पानी अगर आप लेंगे तो आपके गले के रोग खत्म होंगे, आपको सूजन दर्द भी होगा तो खत्म हो जाएगी। इस उपाय को आप कर सकते हैं सर्दी के मौसम में।